तो भाई साहब गाड़ी में आ रही थी खटर फटर की नॉइज़, तो चेंज करने के बोल रहे हैं। ये क्या है? रैक एंड पिनियन असेंबली विदाउट सील। दाम है इसका 12,942। ये कुछ अंदर से तरीके से दिखती है। तो ये भी एक रीज़न हो सकता है गाड़ी में खटर फटर की नॉइज़ का। इसको चेंज करते हैं, देखते हैं उसके बाद नॉइज़ आती है या नहीं आती।